हेलो गाइस, अ वेरी क्विक अपडेट फॉर ऑल आवर व्यूअर्स। जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं, इन सेक्टर 36 से एक हमारा बहुत ही खूबसूरत प्रोडक्ट आता है बाय द नेम ऑफ क्रिशुमी वाटरफॉल रेजिडेंस। एंड जैसे कि आपको मेरी पुरानी वीडियोस के थ्रू पता चल ही चुका होगा, कंपनी ने उसका फेज 2 लॉन्च कर दिया है एंड कंपनी इज स्टार्टिंग बैंकिंग द चेक इन दिस अपकमिंग मंडे। एंड मंडे से आपको एक हॉट इन्फॉर्मेशन वहां से मिल जाएगी दैट दिस प्रोडक्ट इज बीन 100% सोल्ड आउट। क्वाइट शॉकिंग, राइट? मुझे भी बहुत शौक लगा बिकॉज आई हैड दिस मीटिंग टुडे। उसमें पता चला कंपनी के पास इन शॉर्ट 318 अपार्टमेंट्स हैं इन टोटल, जिसमें से कि कंपनी के पास मोर देन 600 EOIs ऑलरेडी आ चुके हैं। सो जो क्लाइंट चलते हुए आ रहे हैं काफी लंबे समय से, उनको स्पेशली डिमांड है क्रिशुमी फेज 2 के अंदर स्टूडियो अपार्टमेंट्स और आइदर फॉर द 1 LDK। सो गाइज, दिस इज अ लास्ट डे टुडे जहां पे आप अपना पुराना प्राइस अवेल कर सकते हैं, इन्वेंट्री भी ले सकते हैं, राइट? बिकॉज स्टार्टिंग फ्रॉम टुमारो like 19th of May 2023, price will gonna like increase by 400 rupees per square feet.